कि ये वीडियो लगभग पूरे देश में देखा जा चुका है, लेकिन इस वीडियो की छोटी छोटी क्लिप्स ही दिखाई गई हैं लगभग सभी चैनलों पर। ये वीडियो मेरे द्वारा यानी मेरे ही चैनल के द्वारा रिकॉर्ड किया गया था, मेरे ही ड्रोन से इसको शूट किया गया है। ये आरिफ है और उनका दोस्त सारस है, इनके साथ में ये चल रहा है, इनके साथ उड़ रहा है ये। लेकिन इसकी छोटी छोटी क्लिप्स आपको दिखाई गई थी, लेकिन इस वीडियो में आप पूरा देख सकते हैं कि किस तरह से ये आरिफ के साथ साथ उड़ रहा है और बिल्कुल जिस स्पीड में आरिफ चल रहे हैं उसी तरीके से ये उड़ान भर रहा है। इसके अलावा इसके अगला जो वीडियो है देखिए, इसमें किस तरह से ये पहले आरिफ के साथ खड़ा है और फिर आरिफ ने अपनी बाइक आगे चलाई, जिसके बाद इसने भी उसी के पीछे पीछे यानी आरिफ के पीछे पीछे चलना शुरू कर दिया। जिसके बाद आप देखेंगे कि ये देखिए तेज़ी से दौड़ रहा है और फिर आगे ये उड़ना शुरू कर दिया। देखिए ये किस तरह से उड़ रहा है। इस तरह का वीडियो शायद इसके कई सारे क्लिप्स आप छोटे छोटे क्लिप्स आपने देखे होंगे।